ये हम हैं नील वाटरफॉल ऋषिकेश के सबसे टॉप व्यू पर आए। पीछे देखिए व्यू, ये हमारा सबसे व्यू का ऊपर का है। वाह, यहाँ पर लोग एंजॉय करते हुए, अभी और मैं भी एंजॉय करते हुए। याद रखिए अगर यहाँ पर आएंगे तो इस जगह पे ज़रूर आए। उधर भी देख सकते हैं, देखिए।